हेलो, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन। तो यहाँ पे सबसे पहले कढ़ाई ले ली थी, ऑयल गर्म हो गया था, उसमें मैंने प्याज फ्राई कर लिया अच्छी तरह से। चिकन को यहाँ पे धो के रख लिया था, तो अच्छी तरह से मेरे प्याज यहाँ पे फ्राई हो गए। इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी इसमें पिसे हुए मसाले। उसके बाद मैं यहाँ पे सारे बेसिक मसाले ऐड कर दूँगी, हल्दी, नमक, धनिया, मिर्च, सब कुछ। उसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से भून लूँगी सबको, ताकि मसाला अच्छी तरह से पक जाए, कच्चापन ना रहे। और मसाला अच्छी तरह से तभी भून जाता है जब उसमें ऑयल छोड़ देता है। तो यहाँ पे अच्छी तरह से मसाले भुन गए। यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया सारे चिकन को भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक कि चिकन लाल ना हो जाए। उसके बाद चिकन भुनने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा धनिया डाल दिया है। धनिया डालने के बाद सारे चिकन को भून के अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं सबको। फिर इसमें मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा पानी पकने के लिए चिकन को। यहाँ पे ऐड कर दिया है पानी। अच्छी तरह से चिकन पक के तैयार हो गया है, बॉयल हो गया अच्छी तरह से। आप भी बनाइए।